एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे और मैं हूं सोनी। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, आज फिर मैं आ गई हूं चैलेंजिंग वीडियो लेकर। मेरे पास आ रही थी बहुत सारे लोगों की सिंगिंग चैलेंज कीजिए लॉन्ग ग्रास के साथ, तो मैं आज आप लोग की रिक्वेस्ट पूरी करने जा रही हूँ। नाम मैं तो नहीं लूँगी क्योंकि मेरे पास 2-3 लोगों की रिक्वेस्ट आई थी। हो सके तो मैं स्क्रीनशॉट करके लगा दूंगी। तो यहाँ पे घास तो मुझे मिल गई है, बट मुझे इस टाइप की लॉन्ग ग्रास मिली है, तो मैं आज इसके साथ सिंगिंग चैलेंज कर रही हूँ। देखते हैं आज मुझे छींक आती है नहीं आती है। अभी तक तो मैंने कितनी भी वो चैलेंजिंग वीडियो करी है सिंगिंग के लिए, बट मुझे छींक नहीं आई क्योंकि मैंने रेड चिली और वो रेड चिली पाउडर और रेड चिली के दोनों के साथ करी है, बट मुझे छींक नहीं आई है। और सबसे बड़ी बात मैं आप लोगों से ये कहना चाहती हूँ कि आप लोग मेरी वीडियो को इतना पसंद कर रहे हैं, थैंक यू सो मच इतना प्यार देने के लिए। ऐसे ही मुझे प्यार देते रहिए और मैं आपको एंटरटेनमेंट कराती रहूँगी। तो चलिए गाइस, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगी और वीडियो को चलती हूँ स्टार्ट करने। तो गर्मी बहुत ज़्यादा है, चलिए मैं आप लोग की रिक्वेस्ट पूरी करने जा रही हूँ। तो मेरे पास आज है 2 लॉन्ग ग्रास, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्या मतलब है, मेरे को छींक ही नहीं आती है? सोचने वाली बात है ना गाइस। कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, लॉन्ग ग्रास से भी मुझे छींक नहीं आ रही है। आई थिंक मुझे नहीं आने वाली है, फिर भी मैं कोशिश कर रही हूँ। कुछ देर तक आपको एंटरटेनमेंट कराती हूँ, आप लोग भी देखिए, एंजॉय कीजिए। चलिए फिर एक बार और करती हूँ। कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, फिर भी करती हूँ एक बार और। कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, चलिए मैं कोशिश करती रहती हूँ, क्या पता आ जाए। इससे ईचिंग होने लग रही है, बट ठीक नहीं आ रही है। चलिए थोड़ी देर और कोशिश करती हूँ, नहीं आती तो देखते हैं क्या होता है। इतनी गुदगुदी करने के बाद मुझे ठीक नहीं आ रही है, देखिए आप लोग। कोई फर्क नहीं पड़ रहा है।
चलिए गाइस, आज मुझे छींक नहीं आई लॉन्ग रात से भी, तो कैसी लगी वीडियो जरूर कमेंट करके बताइएगा। और ऐसे ही मुझे प्यार देते रहिए मेरी वीडियो पे, और अच्छी अच्छी वीडियो आपको मिलती रहेगी और एंजॉय करते रहिए। तो आज के लिए इतना ही, तब तक फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।